गाइस, अगर एक इंसान को 5 मिनट लगातार हिचकी यानी हिकअप होता रहता है तो परेशान हो जाता है। लेकिन एक ऐसा इंसान जिसका हिचकी 68 सालों तक जो है नहीं थमी थी, उसका नाम था चार्ल्स ऑसबोर्न, जो कि 1922 ईस्वी में उनका हिचकी स्टार्ट हुआ था और 1990 ईस्वी में जाकर ख़त्म हुई थी। है ना हैरान करने वाली बात। अगर जो आपकी हिचकी आई तो आपकी हिचकी कितनी देर तक आपके साथ टिका रहा, ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और 1 मिनट यूजफुल आपका चैनल सब्सक्राइब, लाइक, शेयर नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा।